यह वीडियो एक महत्वपूर्ण जानकारी के लिए है, तो वीडियो को स्किप ना करें और पूरा देखें। जैसा कि आप लोगों को पता चला होगा, 11 बच्चों की मौत हो गई एक खांसी के कफ सिरप से मध्य प्रदेश में। उस कफ सिरप का नाम कोल्ड रिफ है। यह वीडियो उसी की जानकारी के लिए है। कफ सिरप में एक बहुत ही जानलेवा केमिकल पाया गया जिसका नाम डाइथिलीन ग्लाइकॉल है, जिसके कारण बच्चों की मौत हो गई। बहुत सारे राज्य में यह कफ सिरप को बैन लगा दिया गया है। बैन कफ सिरप से होने वाले स्वास्थ्य हानि के कारण लगाया है और जिससे इसमें लीवर डैमेज भी होता है। गवर्नमेंट ने ड्रग इंस्पेक्टर्स को इसकी छानबीन करने को बोला है और इसके बनने पर रोक लगा दिया है। इससे होने वाले और भी बहुत सारे हेल्थ रिस्क हैं, तो आइए देखते हैं। इसमें पाए जाने वाले एक इंग्रेडिएंट जो कि कोडियन है, वह एडिक्शन का कारण बनता है और सांस लेने में तकलीफ देता है। डाइथिलीन ग्लाइकॉल जो कि एक जहरीली पदार्थ है, यह इस कफ सिरप में एडिक्शन के लिए मिलाया गया था, जिससे किडनी फेलियर और बच्चों की मौत हो गई। इस कफ सिरप में और भी कई साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि ड्रॉसीनेस, नींद आना, वॉमिटिंग, उल्टी, नौसिया और भी बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं। तो ध्यान रखें, अगर आपके घर में यह कफ सिरप है तो गलती से भी अपने बच्चे को ना दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। और अगर आपके घर में यह कफ सिरप है तो अभी के अभी से फेंक दें। धन्यवाद।